Okay, so good morning, students. Okay, so we were discussing regarding the spherical coordinate system. Okay, so and then we were about to discuss this particular differential length, area and volume in the spherical coordinate system. Now the discussion was basically if there is a point P on this particular location and point Q in this location, then we have to reach point Q by first increasing the radius, then increasing the angle theta, then increasing the angle phi. So this we have discussed. Now this length is said to be dr because the radius of P is suppose r from the origin and the radius of Q is r plus dr. So this extra additional length is dr. Okay. Now this angle is actually, this angle is d theta. Okay, because if I show you that this angle which P is making is theta, then this Q is making an angle d theta. This angle is theta plus d theta. So this additional angle, this is d theta. Angle is d theta. But what will be the arc? The arc will not be d theta. Okay. So it will be r d theta. Why? Because the radius is r. Since we know that arc is equals to radius into that angle. Okay. So it will be r d theta. Yes, so then if this part, this arc is r d theta, okay. Now what will be this part then? This part is equals to this part, okay. So now for this you have to take a few considerations. That is, if you take this particular triangle, okay, if you consider this particular triangle, this particular triangle, right angle triangle over here, but let me highlight it. Yes, if you consider this particular right angle triangle, okay, so this is angle 90 degree, this angle is 90 degree. Now this angle is theta, okay, so this is base, this is hypotenuse and this is your perpendicular. So perpendicular will be r sine theta. Okay, this is theta. Okay. So this length is r sine theta. Okay. So this is r sine theta. Okay. Now if you are projecting this particular thing over here, so this length is r sine theta. This length. Okay. So if this length is r sine theta, then this length will be r cos theta. Okay, it will be r cos theta. So this is r sin theta and this arc, okay, wait once again, this particular length, okay, ha, so this particular length over here, this is d phi. Okay, this angle is d phi, this angle is d phi. Okay, so now I think this one will be the perpendicular over here, because this one is taken as 90 degree. One second, this base, no, this is perpendicular. Okay, this is base. Okay, so the length is, this is the length dr unit vector r, this is r d theta unit vector theta.
So that means this length is, this first length is dr, and this is r d theta, okay? And this one is said to be r sin theta d phi, this one, because for this arc, this is r sin theta d phi. So this part is r sin theta d phi. That means if you add them like this, this one, then this one, then this one, it will be dr unit vector r, r d theta unit vector theta, and then r sin theta d phi unit vector phi. Similarly, there will be area, okay? Okay, similarly there will be area and there will be volume. So in volume, we will multiply all the three and it is a scalar quantity, okay? Sir, how we write the area, sir, please elaborate. Okay, so area means, since the two lengths are there, okay? Area means multiplication of the two lengths, because this is already known to you, because since you have done cylindrical, then you will be able to do understand this one also. It's quite easy. See, this is the length of unit vector r and this is the length of unit vector theta. If you multiply them, so what will happen? It will be r d theta. And then you are actually, area means cross product. And then what you are doing, right, let me write in this way. R dr d theta. And then unit vector r cross unit vector theta. Because unit vector r cross unit vector theta. So the output will be r dr d theta. What is the resultant? Unit vector r cross unit vector theta will be unit vector phi. Third one, isn't it? Because the three coordinates are perpendicular to each other, orthogonal. So this is theta, this is r, this is z, this is, sorry, this is phi, suppose. So if they are perpendicular to each other, so the product of these two will give you this vector. Okay, so that is why you are getting r dr d theta d unit vector phi. Similarly, if you multiply this one with this one, it will be r square sine theta d phi d theta, and unit vector theta cross unit vector phi, that means this one and this one, will give you unit vector r, this one. And if you multiply dr, this unit vector r, this one with this one, so what you are writing, you will get r sin theta dr d phi, and the cross product between unit vector r and unit vector phi, that is unit vector r and unit vector phi, you will get unit vector theta, because area is a vector, okay? And for volume, you will just multiply all the three. It will be r square sin theta dr d theta d phi. So there is no unit vector because volume is a scalar quantity. Okay, now moving on, we will discuss about the transformation between Cartesian and spherical, because in previously we have discussed about the transformation between Cartesian and cylindrical. Okay, now Cartesian and spherical. So now you will understand, you will be come across the transformation between any three of the coordinate systems. That means Cartesian with spherical, Cartesian to spherical, spherical to cylindrical, and then Cartesian to cylindrical directly. Okay, so by using any particular coordinate system, you can transform into any other coordinate system. Okay, so the relationship between this, suppose if I move on to this particular figure, you can see this is point P. Okay, point P is represented in the Cartesian coordinate system XYZ. It can also be represented in cylindrical coordinate system as well as spherical coordinate system. So over here, all the three coordinate system relationships have been explained. It is very important. If I zoom in this one, right?
Okay. Now, if you see this particular figure, this point P, this is the point P. Okay. Now, these are the coordinates x, y, z. Okay, so I am drawing the coordinates separately for you to understand. Suppose this is the Cartesian coordinate system, green one. Okay. Green one is Cartesian coordinate system. Now, if I represent the blue one with the one second. Okay, so blue one with the cylindrical coordinate system. Okay, so this one only, and this angle is there. This angle is there. Okay, and spherical coordinate system will be represented by, say, red line. This is spherical. Z is also both cylindrical and Cartesian. This is common. Okay. So now you see carefully. This particular point is in Cartesian coordinate system. Okay. So now it will have some x, y, and z. So it is having some x, y. If you find a mirror image of this P over here, suppose this is P dash. It will have some value of x, it will have some value of y, and it is having some height z. Okay, because this height is equal to this height. Okay, z. So you have x, y, z. Okay, so now if you want to project it, say cylindrical coordinate system, so you already know how to do that. Quite easy. You have to draw a straight line from the z axis to the particular point. Okay, and this is the radius. This is the radius rho. Forget about this r sine theta. First of all, concentrate on the spherical coordinate system, a cylindrical coordinate system. First, we are talking about Cartesian, then cylindrical. Okay, so this is rho, and rho can be projected over here also. Rho. Okay, so this is already done previously. When I have explained it to you, the transformation between Cartesian and cylindrical. So now if you draw these lines, so what you are getting actually, you are getting this value of x, this is x, this is y, value y. Now if you draw this line, you will get a right angle triangle, or you can say a rectangle like this. This is a rectangle. This is a rectangle. Okay. Now, from this rectangle, if this is phi, this is also phi. Okay. Now, this is 90 degree. This is 90 degree. Now, from here, the total is 90 degree, x and y. So, this is rho. Okay. So, this can be told as rho sine phi. Okay, this is rho sine phi. Okay, and this can be written as rho cos phi. Okay, this is rho cos phi. Because if you see this particular, this is a right angle triangle. This angle is 90 degree. If you see this angle is 90 degree. Why this is 90 degree? This entire is 90 degree, this is 90 degree. This is a rectangle. So this is 90 degree, so this is a right angle triangle. This one is a right angle triangle. Okay, so this is base, this is perpendicular, and this is the hypotenuse rho. So obviously we know that if this is perpendicular, so it will be rho sine phi, because this is the angle phi. This is base, so it is x is rho cos phi. So now we have the relationship between Cartesian and cylindrical. Z is common. Now coming to spherical. For spherical,
this one, since we have point over here, so we will draw a straight line like this. We will draw a straight line. This is r, radius. Radius is r. Okay. So now this is r. Then this particular length. Okay. So this particular length. So this is actually projecting a right angle triangle also. Okay. Because this is a square. This entire thing is a square. Wait, I'm explaining it to you over here. Once again, it will be easier for you. So I think first of all, let me clarify that you have understood Cartesian to cylindrical. Okay. Now Cartesian to spherical. For Cartesian to spherical, from this one to this one, see this is a point P. Okay. So what you will do, you will draw a straight line like this. This is R. Okay. Now this is 90 degree. This angle is 90 degree. This is 90 degree. This is 90 degree and this is also 90 degree. It is a rectangle. So if this is 90 degree, so this can be treated as a right angle triangle. It's a right angle triangle. Are you getting the point? This is a right angle triangle. This is a right angle triangle, and this is angle theta. Okay, this is angle theta. So this one is actually rho, because this one was in cylindrical coordinate system. क्योंकि ये cylindrical coordinate system में था, तो इसका तो हमने rho value already consider किया है, और ये जो radius है, इसको हमने लिखा है r. ये अगर r है, ये अगर rho है, तो ये 90 degree है, और ये angle है, तो ये right angle triangle है, तो ये वाला हो गया base, ये वाला हो गया hypotenuse, ये वाला हो गया perpendicular, rho है perpendicular. तो रो का हम लिख सकते हैं आर साइन थीटा एंड फॉर जेड दिस जेड वी कैन राइट आर कॉस थीटा सो दैट मीन्स वी हैव गॉट अ रिलेशनशिप बिटवीन जेड एंड आर एंड हेयर रो एंड आर ओके सो दैट मीन्स वी आर एक्चुअली ट्रांसफॉर्मिंग फ्रॉम कार्टिशियन टू सिलिंड्रिकल सॉरी स्पेरिकल टू सिलिंड्रिकल बिकॉज दिस इज स्पेरिकल एंड दिस इज सिलिंड्रिकल ओके Now what about the Cartesian? So very easy, because if rho is equals to r sine theta and x is equals to rho cos phi, then x is equals to r sine theta cos phi. So see, it is written over x is equals to r sine theta cos phi. So transformation between spherical to Cartesian. Okay. First concentrate on this, then we will discuss about this. So spherical to Cartesian is r sine theta cos phi. Then for y, so y will be rho sine phi. So it is r sine theta. Sin phi. So it is r sin theta sin phi. R sin theta sin phi. And z is equals to r cos theta. Because this is z, z is equals to r cos theta. So this is the relationship between spherical to Cartesian. That means the transformation between spherical to Cartesian. Now Cartesian to spherical, it is quite easy, because if this is the case, okay. If this is the case, because you have x, y, z all over here, so this radius will be the square root of x square plus y square plus z square. Okay, this one. Now one more thing is that theta. What will be theta? So tan inverse of theta. So if you concentrate on this particular right angle triangle, if this is the right angle triangle, so theta means what? Theta means sine by cos. Okay, sine by cos. So theta tan theta means perpendicular by hypotenuse. Okay, perpendicular by base. Tan is perpendicular by base. So over here, what is the perpendicular?
आर साइन थीटा सर, परपेंडिकुलर रूट इज, अंडर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। हाँ वो तो ठीक है, लेकिन क्यों आया वो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर क्यों लिखा हम लोग? सर वो पॉइंट पी का अगर वो एक्स वाई प्लेन में प्रोजेक्शन लेंगे फिर वो, तो वो एक्स कंपोनेंट और वो वाई कंपोनेंट का, सो वो वहां से एक ट्रायंगल बन रहा है सर। हाँ तो मतलब के ये तो रो के लिए हो ना, रो रो वाला, तो रो जो है, रो का मतलब ये हाइपोटेन्यूज है रो, ठीक है, तो दिस इज एक्स, सॉरी एक्स इज रो कॉस 5 एंड दिस इज रो sin 5, दैट इज वाई रो वी राइट एज रूट ओवर ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, ये हमने लिखा था, ठीक है, तो हमने आर क्यों क्यों लिखा ऐसा, रूट ओवर ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर क्यों लिखा? सर सर आर रेडियस है सर उसका, वो स्फेयर का जो एक्स वाई और जेड से पॉइंट पास कर रहा, तो रेडियस का वैल्यू उसी तरह आएगा सर, रूट अंडर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर। अकॉर्डिंग टू दिस पर्टिकुलर फिगर इफ यू फाइंड द रिलेशनशिप, बिकॉज सी दिस इज जेड, ओके दिस इज रो एंड दिस इज आर, ठीक है, मान लो कि ये वाला जो है, जो हमने मैंने पहले यहाँ पर दिखाया था, तो ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है, उस हिसाब से ये भी एक राइट एंगल ट्राइंगल ही है ना, ये भी राइट एंगल ट्राइंगल है, तो हाँ तुमने करेक्ट ही कहा है, लेकिन अगर इस ट्रिगोनोमेट्री के हिसाब से जाएंगे तो ये वाला 90 डिग्री है, दिस इज 90 डिग्री, ओके दिस इज आर, सो आर इज इक्वल टू रूट ओवर ऑफ रो स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर, करेक्ट है, यू कैन एग्री ऑन दिस, ओके। अब ये वाला जो राइट एंगल, ये वाला जो राइट एंगल ट्राइंगल था, नीचे वाला, उसमें क्या था, उसमें देखो ये जो रो है वो यहाँ पर जो है, जो ब्लू वाला राइट एंगल ट्रायंगल, यहाँ पर ये हाइपोटेन्यूज है, तो यहाँ पर जो इक्वेशन है रो का वो है रो इज इक्वल्स टू रूट ओवर ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, तो अगर ये वाला रो का हम वैल्यू अगर इसमें बिठा देंगे हम, तो क्या हो जाएगा, रो स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, तो रो स्क्वायर हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर, इसलिए हमने लिखा है आर इक्वल्स टू रूट ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर। अब टेन इन टेन थीटा जो है, टेन थीटा मतलब परपेंडिकुलर बाय बेस, अब परपेंडिकुलर क्या है, परपेंडिकुलर है यहाँ पर, मान लो ये वाला जो लिया था ना हमने, ये वाला ट्रायंगल लिया था ऊपर वाला, तो यहाँ पर परपेंडिकुलर ये था, ठीक है, फिर हमने जो डेरिवेशन किया है वो दो नंबर ट्रायंगल पे नहीं, एक नंबर ट्रायंगल से हिसाब से किया है, तो एक नंबर ट्रायंगल में ये वाला जो है वो परपेंडिकुलर है और ये वाला है बेस और ये वाला है हाइपोटेन्यूज, ओके सो परपेंडिकुलर बाय टेन इज परपेंडिकुलर बाय बेस, ओके सो परपेंडिकुलर बाय बेस मतलब बेस है जेड और परपेंडिकुलर है रो, सो बेसिकली जो ये थीटा है वो है टेन इनवर्स रो बाय जेड, लेकिन हम लोग रो तो लिखेंगे नहीं क्योंकि हम लोग कार्टिशियन से स्फेरिकल निकाल रहे हैं, तो रो की जगह पे हम लोग लिख रहे हैं ये वाला, ओके समझ आया, अभी इज इट ओके, यस सर। ओके सो अभी जो छोटा ये वाला है 5 वाला, तो ये तो ऑलरेडी पता है क्योंकि ये हमने पिछले लेक्चर में भी किया था, जब सिलिंड्रिकल से हम लोगों ने कार्टिशियन में ट्रांसफर किया था और कार्टिशियन सिलेंडर किया था, तो वही है ये वाला जो पीला वाला जो राइट एंगल ट्राइंगल है, उस हिसाब से टेन थीटा जो होगा वो वाई बाई एक्स होगा, तो दैट मीन दिस इज दी ओवरऑल ट्रांसफॉर्मेशन बिटवीन कार्टिशियन टू स्फेरिकल, स्फेरिकल टू कार्टिशियन। अब जो है वो है वेक्टर, मतलब कि वेक्टर को हम लोग ट्रांसफॉर्म करेंगे तो कैसे करेंगे, तो उसका डेरिवेशन यहाँ पर दिखा गया है, ठीक है, ये डेरिवेशन इज नॉट इम्पॉर्टेंट टू यू बिकॉज ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग है, इसको अगर एक्सप्लेन करने जाएंगे वो भी बहुत ही टाइम कंज्यूम होगा, तो इसको जस्ट ये वाला जो एंगल था, ये वाला जो मैट्रिक्स था याद करो, क्योंकि सिलिंड्रिकल से जब स्फेरिकल में, सॉरी सिलिंड्रिकल से जब कार्टिशियन का हम लोगों ने देखा था, मैंने एक्सप्लेन किया था, देन आई हैव एक्सप्लेन दिस इंडिविजुअल एलिमेंट्स वेरी माइन्यूटली, आई एक्सप्लेन इट टू यू, ओके मैंने एक्सप्लेन किया था, तो
उस हिसाब से एक ही लॉजिक लगा के तुमको ये निकालना है। तो अगर हम देखोगे तो ऐसा ही रिलेशन आएगा, क्योंकि रिलेशन वेरी इजी, इट इज अवेलेबल फ्रॉम दिस पर्टिकुलर फिगर। इफ यू ब्रेनस्टॉर्म देन यू विल बी एबल टू गेट इट। ओके, तो इसको सॉल्व करके हम ये वाला मैट्रिक्स को निकाल पाएंगे। तो आई हैव ऑलरेडी शोन दिस सिमिलर थिंग फॉर स्पेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम, सो आई एम गिविंग इट एन असाइनमेंट टू यू। ओके, सो यू ट्राई इट ऑफ योर ओन, बिकॉज इफ यू सॉल्व दिस मैट्रिक्स देन यू विल गेट दिस वन। ओके, यू ट्राई इट ऑफ योर ओन, इफ यू आर अनेबल टू डू देन यू कैन टेल मी। आई होप यू विल बी एबल टू डू, बिकॉज इन स्पेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम आई एक्सप्लेन इट टू यू एंड इट इज क्वाइट सिमिलर टू दैट। यू हैव टू जस्ट टेक द हेल्प ऑफ दिस पर्टिकुलर फेजर, और यू कैन से कोऑर्डिनेट सिस्टम रिलेशनशिप डायग्राम, दिस डायग्राम फिगर नंबर 4। I will share the notes with you, no problem, by today. So then you will be able to understand. I mean, you can do the calculation by your own. Okay. So this is the relationship, or you can say transformation from spherical, a matrix which is a spherical to Cartesian, or you can transform a matrix from Cartesian to spherical. Okay. And this is an overall, you can say, a table which will help you, okay, while doing the calculations. Because in exam you have to remember it. Okay, and if you want to, because this diagram will help you to form the relationship in a gist, क्योंकि एक ही जगह पे सब फॉर्मूला लिखा है, ये बहुत ही अच्छा टेबल है। तो दिस इज फ्रॉम, सॉरी, दिस वन इज फ्रॉम, ओके, दिस कॉलम इज फ्रॉम, दिस इज रो इज टू, सो फ्रॉम टू टू, सो दैट मीन्स फ्रॉम कार्टिशियन टू कार्टिशियन एक ही है, फ्रॉम सिलिंड्रिकल टू कार्टिशियन ये वाला, फ्रॉम स्पेरिकल टू कार्टिशियन तीसरा वाला, फ्रॉम कार्टिशियन टू सिलिंड्रिकल ये वाला। आर्क टैन मतलब है टैन इनवर्स, इसका मतलब है टैन इनवर्स वाई बाई एक्स, ठीक है। कार्टिशियन से स्पेरिकल ये से मिल जाएगा, सिलिंड्रिकल सिलिंड्रिकल तो एक ही है, ये वाला एक ही है, और ये स्पेरिकल टू सिलिंड्रिकल और सिलिंड्रिकल टू स्पेरिकल। सो वील गेट दिस एंटायर थिंग इन अ सिंगल टेबल। ओके, नाउ वी विल सर, हाँ सर, वो पीछे में एक था ना, रो इक्वल्स टू अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, इसमें नहीं सर, और एक जगह से पीछे, और एक स्लाइड, और एक स्लाइड था सर, ये सॉरी सर, आगे हम इसमें, यस सर, इसी में सर, वो नहीं आया था सर, ये वाला, ये टेन इनवर्स जो नहीं निकाले थे सर, अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, ये वाला थीटा वाला, यस सर, हाँ, तो ये वाला मैंने अभी बोला ना, ये एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर जो है वो है टेन इनवर्स ऑफ रो बाई जेड, जो रो है वो है एक्स स्क्वायर प्लस रूट ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, क्योंकि ये वाला जो राइट एंगल ट्रायंगल था इसको अगर तुम देखोगे ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल में, तो ये पॉइंटर, ये 90 डिग्री है, ठीक है, तो ये एंगल है, तो ये जो है वो है बेस, ये है परपेंडिकुलर, ये है हाइपोटेन्यूज। तो बेस क्या होता है, हाइपोटेन्यूज कॉस फाई, कॉस थीटा और कॉस फाई, सो ये है एक्स कॉस फाई, ये वाला है वाई कॉस फाई, तो ये परपेंडिकुलर बेस जो है, हाइपोटेन्यूज जो है रो क्या होगा, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर रूट ओवर एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। तो ये रिलेशनशिप हमको पता है, जब थीटा का आएगा ये वाला आएगा, हम लोगों ने ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल लिया था, ये 90 डिग्री था, तो ये है हाइपोटेन्यूज, ये है बेस, ये है परपेंडिकुलर, ठीक है। तो इसका अगर टैन थीटा करेंगे, टैन थीटा तो क्या आता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, परपेंडिकुलर क्या है रो, बेस क्या है जेड, और रो का हम ये बैठा देंगे तो हो जाएगा टैन इनवर्स ऑफ एक्स रूट ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बाई जेड। ये पूछ रहे थे क्या?
यही सर, रो का वैल्यू वो अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर कैसे है? ये वाला ना, फिर नीचे वाला जो ट्रायंगल है, नीचे वाला ट्रायंगल है, नीचे वाला ट्रायंगल, एक और मिनट, ऊपर वाला सर, ऊपर एक मिनट, वाला जो लिखा है सर, वो ये कौन सा? सर 10 10 थीटा है क्या? 10 थीटा इक्वल्स टू रो वेट बाय वेट वेट जेड। वेट, मैंने जो ये वाला एक्सप्लेन किया था ना पिछले क्लास में, जब कार्टेशियन से सिलिंड्रिकल किया था एक्सप्लेन, तब भी तो यही था ना, तब पे तो मैंने समझा था ये नीचे वाला जो है, नीचे ये वाला, सर नीचे वाला से समझ में आ गया, लेकिन ऊपर वाला जो रहता है सर वो, हाँ नीचे वाला समझ में आ गया ना, अभी रो का तो रिलेशन पता, ये वाला समझ में आ गया क्या? ये वाला समझ में आ गया ना? यस सर, यस सर। हाँ, तो ये वाला समझ आ गया, तो फिर प्रॉब्लम नहीं है। अभी ऊपर वाला देखो, ऊपर वाले में ये एक स्क्वायर है और इकन से रेक्टेंगल है, ये रेक्टेंगल है ना, तो ये वाला 90 डिग्री होगा, यस ये पूरा 90 डिग्री होगा, ये 90 डिग्री होगा, ये 90 डिग्री होगा। अब ये पर जो 90 डिग्री है, इसको हम लोग एक ट्रायंगल लेते हैं, तो ये क्या हो गया, राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, ये हो गया हाइपोटेन्यूस, इंग्लिश में कहते हैं हाइपोटेन्यूस, ये एंगल दिया गया है थीटा। अब ये है बेस, ये बेस है हाइपोटेन्यूस है, ये परपेंडिकुलर है। तो अगर ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूला पे जाओगे तो टेन थीटा ये एंगल है, तो क्या होगा, बेस परपेंडिकुलर बाय बेस, बाय परपेंडिकुलर बाय बेस, बाय परपेंडिकुलर बाय बेस, ठीक है। अब परपेंडिकुलर क्या है, ये वाला रो, रो परपेंडिकुलर है, आर साइन थीटा को भूल जाओ भी, ये तो हो गया ना, ये आर साइन थीटा तो ये ऐसे हो गया, क्योंकि ये अगर आर से आर है, हाइपोटेन्यूस है, तो ये वाला तो आर साइन थीटा होगा ही, और ये अगर जेड है तो जेड होगा 8 cos थीटा, क्योंकि साइन थीटा मतलब क्या, साइन थीटा मतलब परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूस, तो परपेंडिकुलर मतलब रो, रो बाय हाइपोटेन्यूस, और कॉस मतलब बेस बाय हाइपोटेन्यूस, जेड बाय आर, तो इस हिसाब से जेड क्या हो रहा है, आर कॉस थीटा, और रो क्या हो रहा है, आर साइन थीटा। अब इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, टेन रो बाई जेड, और रो का तो यहाँ से नीचे वाला, नीचे वाला जो ट्राइंगल था, यहाँ से रो का पता चल गया था, रूट ओवर ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, उसको हम पुट कर देंगे वैल्यू, और क्या, दो ट्राइंगल को लेना। नीचे वाले से ही पुट करना है सर। हाँ वही, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग कार्टेशियन से स्फेरिकल, हम लोग एक्स वाई जेड को एक ही जगह पर लाना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर रो और जेड था जो स्फेरिकल था, ए सिलिंड्रिकल था, ये सिलिंड्रिकल था, ठीक है, ये अगर सिलिंड्रिकल है तो हम लोग सिलिंड्रिकल के ट्रांसफॉर्मेशन में इसको काम पे लगाएंगे, लेकिन जब कार्टेशियन टू स्फेरिकल आएगा तो तब रो की जगह पे हमको एक्स वाई का वैल्यू लेना पड़ेगा, क्योंकि तुम अगर ये वाला देखो, ये वाला जो है ना, ये वाला फॉर्मूला भी कहीं पर व्यर्थ नहीं जाएगा, क्योंकि थीटा इक्वल्स टू टेन इनवर्स ऑफ रो बाय जेड, ये भी कहीं ना कहीं काम पे आएगा। एक मिनट दिखाओ, यहाँ पर शायद है, देखो थीटा टेन इनवर्स ऑफ रो बाय जेड, देखा, मतलब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर रो की जगह पे रूट ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर नहीं लिखा है, क्यों नहीं लिखा है, क्योंकि यहाँ पर जो ट्रांसफॉर्मेशन हम लोग कर रहे हैं ये है फ्रॉम सिलिंड्रिकल टू कार्टेशियन, एस टू फ्रॉम सिलिंड्रिकल टू स्पेरिकल, तो स्पेरिकल का निकालना है सिलिंड्रिकल को, सिलिंड्रिकल का कोऑर्डिनेट को इस्तेमाल करके, तो ये सिलिंड्रिकल का कोऑर्डिनेट है, और ये जेड भी सिलिंड्रिकल के में आता है, और थीटा जो है स्फेरिकल पे। अब जब हम लोग कार्टिशियन में जाएंगे तो क्या कर रहे हैं, ये वाला देखो, यहाँ पर रो की जगह पे रूट ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर लिख दिया, क्योंकि ये दोनों सेम है, ये वाला जो है और ये वाला जो है वो सेम है, सिर्फ रो की जगह पे हम लोगों ने यहाँ पर रो था, यहाँ पर रूट ओवर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर लिख दिया, क्योंकि सिलिंड्रिकल और स्पेरिकल में एक्स वाई स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर की जरूरत नहीं है, इसलिए हम लोग रो का इस्तेमाल कर रहे हैं। जब कार्टिशियन का इस जगह पर हो गए, जब कार्टिशियन से ट्रांसफर करना है, तो फिर तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बिठाना पड़ेगा, क्योंकि क्योंकि सिलिंड्रिकल और कार्टिशियन का जो रिलेशन है वो है ये, तो ये वाला हम यहां पर बैठा रहे उससे हमको ये मिल रहा है, ये इंटरलिंक्ड है ना सब कुछ, अभी समझ में आया? यस सर।
ओके वेरी गुड। तो फिर ये वाला जो है वो डिटेल्स में ये थोड़ा तुमको करना है, ये वाला फिगर ले लो, मैं नोट भेज दूंगा, ये वाला फिगर पे फिर से तुम रिलेशन, ये वाला रिलेशनशिप लाने की कोशिश करो। तो देखोगे वेरी इजी, मतलब वंस यू डू इट ऑफ योर ओन तब तुमको बार बार करने की जरूरत नहीं, एक ही बार करोगे तो तुमको बहुत ही जल्दी में समझ में आएगा। ठीक है, याद करोगे तो फिर प्रॉब्लम आ जाएगा, याद करोगे तो एग्जाम के दिन फिर तो फिर से लिखना पड़ेगा, ठीक है, दीवार पे लिखना पड़ेगा, फिर कॉपी में लिखना पड़ेगा। तो फिर अगर खुद कर लेते हो तो फिर लिखना नहीं पड़ता है, तो ऑटोमेटिकली तुम एग्जाम पे बैठ के इंतना में मतलब के टाइम में तुम इसको लिख सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। सो ऑलवेज गो फॉर सॉल्विंग, डोंट मेमोराइज। ठीक है, ठीक है, एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग, एग्जाम्पल देखते हैं न्यूमेरिकल्स। सो अ गिवन पॉइंट पी, पी ए गिवन पॉइंट है, -2, 6, 3, मतलब कि ये कौन से कोऑर्डिनेट सिस्टम में है, कार्टिशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में है। ये क्या है, ये स्केलर है, ये वेक्टर नहीं है। एंड वेक्टर ये वाला जो है ये ए है वेक्टर, लेकिन ये भी कार्टिशियन में है, लेकिन ये वेक्टर है। क्यों कार्टिशियन में क्यों है, क्योंकि ये इसका जो यूनिट वेक्टर है वो है यूनिट वेक्टर एक्स, यूनिट वेक्टर वाई। जेड नहीं है क्योंकि जेड जीरो है, जरूरत नहीं है, एक एक ही होगा तो काफी होगा, वो वेक्टर हो जाता है। तो ये दिस इज अ वेक्टर इन दी कार्टिशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम। ओके, नाउ एक्सप्रेस पी एंड ए इन दी सिलिंड्रिकल एंड स्फेरिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम। तो फर्स्ट दो क्वेश्चन है, ये वाला पहला है इवेल्युएट, ये वाला दूसरा आएगा इवेल्युएट ए एंड पी टू। सो एक्सप्रेस पी एंड ए मतलब कि पॉइंट पी को जो कार्टिशियन में उसको सिलिंड्रिकल और स्फेरिकल में लेना है, और दूसरा दूसरा क्वेश्चन है ये वेक्टर ए जो है उसको भी जो कार्टिशियन में उसको सिलिंड्रिकल और स्फेरिकल में लेना है। ओके, तो पॉइंट पी को हम लोग पहले लेंगे, पॉइंट पी विच इज इन स्फेरिकल सिलिंड सॉरी कार्टिशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम विल फर्स्ट ट्रांसफॉर्म इनटू द सिलिंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम। सो दिस इज द रिलेशनशिप, बिकॉज इन सिलिंड्रिकल कोऑर्डिनेट सिस्टम वी हैव द थ्री कोऑर्डिनेट्स रो फाई एंड जेड, जेड इज कॉमन, सो जेड विल बी थ्री बिकॉज जेड इज थ्री। सो यू हैव टू कैलकुलेट रो एंड फाई, सो वी विल कैलकुलेट रो बाई यूजिंग दिस फॉर्मूला रूट ओवर एक्स स्क्वायर बाय वाई स्क्वायर विच इज कमिंग एट 6.32, एंड फाई यूजिंग दिस फॉर्मूला टेन इनवर्स ऑफ वाई बाई एक्स विच इज कमिंग एज 108.43 डिग्री। सो वी हैव ट्रांसफॉर्म दी पॉइंट पी फ्रॉम कार्टिशियन टू सिलिंड्रिकल। ओके, नाउ वी हैव टू ट्रांसफॉर्म दिस पर्टिकुलर पॉइंट पी टू स्फेरिकल। स्फेरिकल में क्या आता है, कोऑर्डिनेट्स आर थीटा फाई। अब फाई तो हमने ऑलरेडी निकाल लिया है ये वाला, सो वी डोंट हैव टू रीवर्क इट, दिस इज नोन, दिस इज ऑलरेडी वी हैव इवेल्युएटेड। नाउ यू हैव टू इवेल्युएट आर एंड थीटा। सो आर यूजिंग दिस फॉर्मूला रूट ओवर ऑफ एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर इट इज कमिंग 7। तो पॉइंट पी का जो इक्विवेलेंट है स्फेरिकल में उसका रेडियस होगा जेड, लेकिन सिलेंडर का रेडियस होगा 6.32, मतलब के सिलेंडर से जब जब हम लोग स्फेरिकल में जा रहे हैं तो रेडियस इज इंक्रीजिंग। ओके, और थीटा जो है वो है टेन इनवर्स रूट ओवर ऑफ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बाई जेड, ओके, विच इज 64.62। तो सेम पी विच इज इन सिलेंड्रिकल इज एक्सप्रेस्ड एज दिस इन विच इज इन सॉरी पी विच वॉज इन कार्टिशियन इज एक्सप्रेस्ड लाइक दिस इन सिलेंड्रिकल एंड एक्सप्रेस्ड इन दिस फॉर्म इन स्फेरिकल। ठीक है, अभी वेक्टर, वेक्टर को वो वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे। अभी ये वेक्टर का जो था कार्टिशियन टू यू नो सिलेंड्रिकल, ये वाला मैंने एक्सप्लेन किया था, उस हिसाब से क्या करना है, ए रो ए फाई ए जेड निकालना है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी ए जेड नहीं है, ए जेड जो है वो जीरो है, मतलब दिस इज ए एक्स, दिस इज वन इज ए वाई एंड जीरो इज ए जेड। सो ये वाला होगा, ठीक है, एक मिनट, यहाँ पर क्या, ओह सॉरी, दिस इज एक्स प्लस जेड है, तो यहाँ पर ऐसा क्यों लिखा है, ये तो गलत लिखा है, ये हो गया एक्स प्लस जेड। ओह अच्छा, ओके, सो
तो ये वाला जो है यहां पर, ये जो तीसरा प्रॉब्लम है ना, तीसरा मतलब कि पहले वाले में दो पार्ट है, एक है पॉइंट पी को ट्रांसफॉर्म करना है, एक वेक्टर ए को ट्रांसफॉर्म करना है। अब दूसरा वाला जो है इवेल्युएट पी एट पॉइंट, इवेल्युएट ए एट पॉइंट पी, मतलब ये कि ये थोड़ा समझना पड़ेगा तुम लोगों। अच्छा सिर्फ ध्यान दो कार्टिशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम पे, बाकी सिस्टम में मत ध्यान दो। कार्टिशियन सिस्टम ले लो, एक्स वाई जेड, एक्स वाई जेड। अभी नाउ यू हैव अ पॉइंट पी, ओके, एंड वी हैव अ वेक्टर ए, ए इज अ वेक्टर, और सपोज ए इज अ वेक्टर व्हिच इज पासिंग थ्रू पी, ए इज अ वेक्टर व्हिच इज पासिंग थ्रू पी। नाउ पी इज अ पॉइंट ऑन द वेक्टर, पी इज अ पॉइंट ऑन द वेक्टर। नाउ वेक्टर ए हैज दिस कोऑर्डिनेट्स एट दिस वैल्यूज, इज अ वेक्टर। सो वाई यूनिट वेक्टर एक्स प्लस जेड यूनिट वेक्टर जेड। सो एक्स वाई जेड का कोई वैल्यू नहीं है, क्यों नहीं है? बिकॉज इट इज अ वेक्टर, इट इज नॉट हैविंग अ सिंगल वैल्यू, बिकॉज द एक्स वैल्यूज एंड वाई वैल्यूज एंड जेड वैल्यूज विल चेंज। क्योंकि वेक्टर जो है उसका कोई सिंगल पॉइंट नहीं है, क्योंकि मल्टीपल पॉइंट को जोड़ के वेक्टर को बनाया गया है, तो उसके अंदर एक्स का कोई सिंगल वैल्यू नहीं है, वाई का कोई सिंगल वैल्यू नहीं है, जेड का कोई सिंगल वैल्यू नहीं है। ओके लेकिन हम लोग वो चाहते हैं कि एक एक पॉइंट ले लेते, उसमें उसमें एक पॉइंट ले लेते पी नाम का। तो वो पी नाम का पॉइंट जो कोऑर्डिनेट में है, तब उस वेक्टर का वैल्यू क्या होगा, उस पॉइंट में वेक्टर का वैल्यू क्या है। ऐसा बहुत सारे पॉइंट है, क्यू है, आर है, एस है, टी है, डब्ल्यू है, वट एवर यू है, तो हजारों लाखों इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स आर देयर, अनकाउंटेबल नंबर ऑफ पॉइंट्स आर देयर। सो एट एनी पॉइंट पी विच इज हैविंग दिस कोऑर्डिनेट, व्हाट विल द वैल्यू ऑफ वेक्टर। तो क्या करेंगे हम लोग, जब एक क्वेश्चन आएगा ना, इवेल्युएट वेक्टर एट एनी पॉइंट, दैट मीन्स एक्स वाई जेड पे उसका वैल्यू बस बैठा देना है, ठीक है। तो जब क्या अगर तो क्या होगा, वाई के जगह पर सिक्स बैठाएंगे तो क्या होगा, सिक्स यूनिट वेक्टर एक्स, और एक्स और जेड के जगह पे बैठा देंगे तो क्या होगा, वन यूनिट वेक्टर वाई, और जेड तो है ही नहीं क्योंकि जीरो यूनिट वेक्टर जेड, इसलिए हम लोग ऐसा लिखेंगे। तो ये वाला जो है वो सेकेंड वाला क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। सिक्स यूनिट वेक्टर एक्स प्लस यूनिट वेक्टर वाई, क्योंकि वन हम लोग ने लिखा नहीं है, ये वाला लिखा नहीं है, ठीक है। नाउ कमिंग टू द वेक्टर ट्रांसफॉर्मेशन। सो वेक्टर ट्रांसफॉर्मेशन जब हमने बोला कि ऐसा करना है, ठीक है, ऐसे निकालना है, तो फिर ये जो रिलेशन है, ठीक है, ये वाला हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। नाउ सिंस वी डोंट हैव टाइम, ओके, हैव यू अंडरस्टूड टिल नाउ? ये वाला समझ में आ गया, सर। ट्रांसफॉर्मेशन वाला समझ में आ गया ना, ट्रांसफॉर्मेशन मेन जो था और प्रॉब्लम का फर्स्ट पार्ट समझ में आ गया ना, ठीक है। सो वी विल कंटिन्यू दिस प्रॉब्लम इन द नेक्स्ट क्लास, ओके। सो आई हैव टेकन दी स्क्रीन, सो आयुष, दनिश, खुशबू, मनीष, असगर, प्रवीण एंड सुमिरन कुमार, ठीक है, ओके। सो यू कैन लीव नाउ, ओके, थैंक यू। थैंक यू सर।